हेलो दोस्तों, आ चुका हूँ एक नई वीडियो के साथ। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए और वीडियो को स्किप नहीं कीजिए। चलिए दोस्तों, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आज का वीडियो हम मैकबेरी पीडी सिरप के बारे में फुल रिव्यू करेंगे। मैकबेरी पीडी सिरप मैक्लोइड फार्मास्यूटिकल कंपनी बनाती है। यह सिरप 60 ml की पैकिंग में आती है, जिसका प्राइस 71 रुपया 50 पैसा है। चलिए दोस्तों, जानते हैं इसका कंपोजिशन। तो दोस्तों, इसका कंपोजिशन है लेवोसाल्बुटामोल 0.5 mg, एम्ब्रोक्सल हाइड्रोक्लोराइड 15 mg, गुआफेंसिन 50 mg। इसका डोज है सामान्यतः 2 ईयर से लेकर 5 ईयर के बच्चों में 5 ml दिन में 3 बार सुबह, दोपहर और शाम दे सकते हैं, और 5 साल से 12 साल के बच्चों में 10 ml दिन में 3 बार दे सकते हैं, सुबह, दोपहर, शाम। यह दवा आप डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के अनुसार ही ले। मैकबेरी पीडी सिरप 3 मेडिसिन का कॉम्बिनेशन है, एम्ब्रोक्सल, लेवोसाल्बुटामोल, गुआफेंसिन, जो कफ और म्यूकस में रिलीफ देता है। लेवोसाल्बुटामोल एक ब्रोंकोडिलेटर है। इस मैकबेरी पीडी सिरप का उपयोग खांसी, छाती में कफ का जमाव, अस्थमा, गले में खराश, गाढ़ा बलगम, खांसी, वायुमार्ग का संकुचन, फेफड़ों की सूजन, ब्रोंकोस्पज्म और ऐसी अन्य स्थितियों के उपचार में मदद करता है। मैकबेरी पीडी सिरप वायुमार्ग में मांसपेशियों को आराम करके एंटीऑक्सीडेंट, विरोधी भड़काव और स्थानीय संवेदनाहारी प्रभावी की मदद से बलगम निकासी को बढ़ावा देने के द्वारा कम करता है। यह वायुमार्ग में कफ के उत्पादन को कम करता है। इस सिरप का कुछ साइड इफेक्ट देखने के मिलते हैं, जैसे मतली, उल्टी, पाचन डिसऑर्डर, ड्राई माउथ, रैश, चक्कर आना, एलर्जिक रिएक्शन हो तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर का सलाह जरूर लें। यह दवा आपको किसी भी मेडिकल शॉप पर बहुत ही आसानी से मिल जाएगी, और यह दवा आपको स्ट्रॉबेरी फ्लेवर में आती है, और यह दवा एल्कोहल फ्री है। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें।